देख कैसे चिंकी क्या कर हैरान रही है? हूँ कि कुछ भी न मांगू कभी मैं, वही जो तुम देख मेरे को छेड़ो मत ना, ये मेरे घर में अपने आप घुस के बैठी है, देख तो अपने आप ऐसा इसने घर हो अपने आप चूज क्यों किया है अपना। कि लगता है हासिल सभी है, छत भी है तेरे घर पे, जो छत भी आवाज है। है खिड़की भी है ऊपर में। अमेज़न से लाई है चिंकी घर खरीद के। नहीं देखते का डब्बा का कितना मेरा छेड़ो मत ना, अरे मेरे छेड़ो मत ना, मेरा घर को छेड़ो, मेरा घर छेड़ो मत ना, मेरा घर मत जो छेड़ो। तुम अभी छत ताजी ताजी टूट जाएगी। तो मैं अच्छा, सेट कर कुछ देना, नहीं मांगू दुनिया अरे भैया हम से, देखने आए कि चिंकी का घर कौन सा है? मेरा घर तो बना नहीं है अभी तक। हो ही चिंकी ने तो अपना नहीं घर खुद बना लिया। तो मैं जीना नहीं चाहूँ दुनिया छोटा में, बच्चा